Welcome students. Today I am going to discuss about heart sound. हार्ट साउंड के डिस्कशन से पहले ये ज़रूरी है कि हम एक बार फिर से स्ट्रक्चर को रिमाइंड कर लें। प्रीवियस क्लासेस में हमने डिटेल में आपको पढ़ाया है हार्ट स्ट्रक्चर, ओरिजिन एंड हार्ट बीट, कार्डियक साइकिल। एक बार फिर से उसको ब्रीफ करते हैं हम। देयर आर 4 चैम्बर हार्ट. ह्यूमन हार्ट इज़ 4 चैम्बर, 2 atria, 2 ventricles, and heart has valves that close with each heartbeat, causing blood flow, that is causing blood to flow in only one direction. ये ध्यान में रखने की बात है। वॉल्स जो है ब्लड को सिर्फ एक डायरेक्शन में ही फ्लो करने के लिए अलाउ करते हैं। द वॉल्व्स आर लोकेटेड बिटवीन द चैम्बर्स। ओके, सो एक बार फिर से हम स्ट्रक्चर को थोड़ा देखते हैं। देखिए यहाँ पे फिर से दिस इज़ द राइट ऑरिकल एंड हियर लेफ्ट ऑरिकल एंड दिस वन इज़ द राइट वेंट्रिकल एंड दिस इज़ द लेफ्ट वेंट्रिकल। ओके, ठीक है। 4 चैम्बर हो गए आपके, 2 ऑरिकल्स and 2 ventricles. In between there is a valves, mitral valve, tricuspid valve, that is atrioventricular valve और auriculoventricular valve. अट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्व्स है जिसको एवी वॉल्व्स भी कहते हैं, मिट्रल वॉल्व दैट इज बिटवीन लेफ्ट ऑरिकल एंड लेफ्ट वेंट्रिकल, एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व बिटवीन राइट ऑरिकल एंड राइट वेंट्रिकल। ठीक है, these two are commonly known as auriculoventricular valve, that is the AV valve. Okay, and next is the aortic valve or pulmonary valve. Aortic valve which present between aorta and ventricle, left ventricle, that is aortic valve, and pulmonary valve is present between right ventricle and pulmonary trunk. ठीक है, तो ये हमारा ये सुपीरियर वेना कावा है जिससे ब्लड इंटर करेगा। ये शो के ये नीचे से आपका इंफीरियर वेना कावा दिख रहा है, यहाँ से ब्लड जो है पास करेगा। आपको मैंने बताया जब एक हार्ट बीट में बोथ अट्रिया कॉन्ट्रैक्ट साइमल्टेनियसली, तो ये दोनों अट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगी, दोनों कॉन्ट्रैक्ट करेगी, तो कॉन्ट्रैक्शन से जो है ये वॉल्व एट्रियल मिट्रल वॉल्व एंड ट्राइकस्पिड एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व ओपन होंगे, ब्लड इंटर करेगा आपके वेंट्रिकल में। ठीक है, एंड देन उसके बाद ब्लड इंटर कर गया एंड देन वो हमने क्या कहा, ऑरिकल दैट इज अट्रियल सिस्टोल, एंड अट्रियल सिस्टोल एंड एट द एंड ऑफ अट्रियल सिस्टोल देयर इज अ बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। तो ऑनसेट ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल देयर इज अ क्लोजिंग ऑफ मिट्रल वॉल्व एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व, ये वॉल्व क्लोज होना स्टार्ट करेगी। ठीक है, तो जैसे ही ये क्लोज होना स्टार्ट करेगी दैट इज़ द ये यहाँ कॉन्ट्रैक्शन इसका स्टार्ट होगा वेंट्रिकल का, और इसकी क्लोजिंग स्टार्ट होगी। तो जो क्लोजिंग है वो जो है क्या है, दैट इज़ द कॉज ऑफ साउंड। तो फर्स्ट साउंड दैट इज कॉज्ड बाय द क्लोजिंग ऑफ मिट्रल वॉल्व एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व, फर्स्ट साउंड। ओके, एंड देन यहाँ पे ऑनसेट ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल है। जब एक कंडीशन ऐसी होगी तो आपकी क्या होगी, यहाँ वॉल्व क्लोज हो गया एंड देन ये ओपन हो गई, एओर्टिक वॉल्व एंड पल्मोनरी वॉल्व ओपन, तो ब्लड जो है वो इंटर कर गया एओर्टा में और इधर से इंटर कर गया आपके पल्मोनरी ट्रंक में। वो फाइनल क्या कंडीशन होगी, जो है यहाँ ऑनसेट हुआ, स्टार्टिंग में वेंट्रिकुलर सिस्टोल और यहाँ जो होगा एंड होगा, तो पूरा एंड में पूरा वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होगा, दैट इज़ 0.3 सेकेंड। तो वो वेंट्रिकुलर सिस्टोल जब कंप्लीट हुआ और ब्लड पंप हो गया आपके एओर्टा एंड पल्मोनरी ट्रंक में, दैट इज़ द डायस्टोलिक कंडीशन। जब वेंट्रिकुलर डायस्टोलिक कंडीशन में होगा, उस कंडीशन में अब ये सेमी लूनर वॉल्व दैट इज़ एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व क्लोज होंगी। तो एक सिचुएशन ऐसी जिसमें दोनों ही आपकी ये वॉल्व और ये दोनों वॉल्व क्लोज होंगी, दैट इज पॉज कंडीशन, जिसमें आइसोवोल्यूमेट्रिक कंडीशन है, जिसमें कि कोई जो है ब्लड का
पासिंग नहीं है, वेंट्रिकल दोनों जो है ब्लड फिल्ड है, उसमें जितना भी ब्लड है और कोई भी ब्लड का आना जाना नहीं है। तो ऐसी सिचुएशन जो पॉज की, जनरल पॉज की कंडीशन है, ठीक। तो ऐसी जो है सिचुएशन में आपका सेकेंड साउंड जो है ये ऑनसेट ऑफ डायस्टोल, जब डायस्टोल होता है तब हमारा जो साउंड है वो प्रोड्यूस हो रही है, दैट इज़ द सेकेंड साउंड डक। ओके, तो इस तरह से हम उसको देखते हैं। ओके, नाउ अब हम उसको थियोरेटिकल बेस में आपको एक समझ लीजिए। सो हार्ट साउंड आर प्रोड्यूस बाय द मैकेनिकल इवेंट्स ऑफ कार्डियक एक्शन। मैंने बताया कि एक हार्ट बीट का जितने भी इवेंट्स होते हैं वही हमारा कार्डियक एक्शन है, और उसमें जितने भी मैकेनिकल इवेंट्स हैं, वॉल्व का खुलना बंद होना, ब्लड का प्रेशर का घटना बढ़ना, ये सारा मैकेनिकल एक्शन है। सच एज क्लोजर ऑफ वॉल्व और टेंसिंग ऑफ कॉडी टेंडेनी। आपको एक बार फिर से देखना होगा कि कॉडी टेंडेनी हमने आपको पहले भी स्ट्रक्चर में बताया है। कॉडी टेंडेनी यहाँ फिर से रिमाइंड करते हैं। एक्चुअली ये जो वॉल्व्स हैं हमारे, मिट्रल वॉल्व एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व, तो ये वॉल्व्स का जो कनेक्शन है वो हमारे, याद करिए, वॉल्व जो है इससे कनेक्टेड है हमारा ये कॉडी टेंडेनी, ठीक। ये कॉडी टेंडेनी कनेक्टेड हो गई, ठीक। और ये कॉडी टेंडेनी जो है फिर हमारा कनेक्टेड होता है पेपिलरी मसल से। दिस इज द पेपिलरी मसल। तो एक वॉल्व जो है हमारी, जो मिट्रल वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व हैं, ये बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड, उनके बीच में ये कॉडी टेंडेनी है। ग्रीन कलर जो मैंने शो किया ये कॉडी टेंडेनी है, और रेड कलर जो है पेपिलरी मसल्स है। तो इसमें जो टेंशनिंग है दैट इज द कॉज ऑफ क्लोजर ऑफ मिट्रल वॉल्व एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व। ओके, तो उसी से हमें यह कह रहे हैं कि हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस बाय द मैकेनिकल इवेंट्स ऑफ कार्डियक एक्शन सच एज क्लोजर ऑफ वॉल्व और टेंशिंग ऑफ द कॉडी टेंडेनी। ओके, अब देखिए इस बात को ध्यान रखना होगा कि हमारा जो हार्ट साउंड है, फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकेंड हार्ट साउंड, अभी हम इसके बारे में बात करेंगे कि किसकी क्लोजर से फर्स्ट साउंड हो रहा है और किसके क्लोजर से सेकेंड साउंड आ रहा है। हमेशा आपको ध्यान देना होगा कि दीज साउंड्स आर प्रोड्यूस ओनली द क्लोजर ऑफ वॉल्व, नॉट द ओपनिंग ऑफ वॉल्व। सो हियर द नोट पॉइंट, ओपनिंग ऑफ हार्ट वॉल्व हैव नो साउंड, ठीक। हार्ट वाल्व का खुलना साउंड प्रोड्यूस नहीं करता है। द नॉर्मल हेल्दी पर्सन हार्ट वाल्व्स शुड ओपन साइलेंटली। एक हेल्दी पर्सन का जो हार्ट है, हार्ट वाल्व जो है, उसका ओपन होना कभी भी साउंड प्रोड्यूस नहीं करेगा। इन जनरल, जैसे हम कह सकते हैं, ये एक फ़नी डायग्राम मैंने लिया है कि आप इससे देखिए, जब आप एक क्लैपिंग करते हैं, क्लैप करते हैं, ताली बजाते हैं, तो आप इस स्टेज से इस स्टेज से और इस स्टेज में आते हैं, तो ये क्या हो गया, आपने अपने आपके जो पाम है इसको मान लीजिए कि ये आपका क्या है, फ्लैप है, लीफलेट है, वॉल्व है। तो जब आप क्लोज करते हैं, दोनों लीफलेट को क्लोज करते हैं, दैट प्रोड्यूस साउंड, ताली, ठीक है, ये साउंड प्रोड्यूस करता है। तो आप कह सकते हो कि यहाँ से स्टेप, दैट इज़ अ क्लोजिंग ऑफ वॉल्व। ये सपोज कि दिस वॉल्व है, कोई भी वॉल्व अगर है तो ये वॉल्व है और उसकी क्लोजिंग है, दैट इज़ द क्लोजिंग कॉज द साउंड, ये साउंड प्रोड्यूस करेगा, ठीक। ताली जहाँ बजेगी तो वो साउंड प्रोड्यूस करेगा, बट ओपनिंग ऑफ पाम नेवर प्रोड्यूस साउंड, ठीक। जब ये हम यहाँ से इस स्टेप में जाएंगे, जब ओपनिंग हो रही है तो कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं होगी, ये हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे अगर हम डोर को खोल रहे हैं तो डोर की क्लोजिंग साउंड प्रोड्यूस करेगी, बट डोर की ओपनिंग जो है वो साउंड प्रोड्यूस नहीं करेगी इन हेल्दी कंडीशन, नॉर्मल कंडीशन में। ओके, सो ये पॉइंट यहाँ पे हमने इसीलिए आपको मेंशन किया है कि ओपनिंग ऑफ हार्ट वॉल्व्स हैव नो साउंड। In the normal healthy person, heart valves should open silently. Okay. Now, many pathologic cardiac conditions can be diagnosed by the oscillation
ऑस्कल्टेशन जो है आपका हार्ट साउंड, ये जो है हार्ट साउंड का एक सुनने की जो है बात होती है कि हार्ट साउंड सुना कैसे जा सकता है। तो ये पैथोलॉजिकल डायग्नोसिस होती है जिसको हम लोग स्टेथोस्कोप से देखते हैं। नोट दैट हार्ट साउंड्स आर डिस्क्रीट शॉर्ट ऑडिबल इवेंट्स फ्रॉम द स्पेसिफिक कॉज। ठीक है, जो हार्ट साउंड है हमारा जो है वो कैसा है, एक डिस्क्रीट शॉर्ट ऑडिबल इवेंट्स है। ठीक है, और ये एक स्पेसिफिक कॉज से ये साउंड प्रोड्यूस होती है, दैट इज, अब देखिए, मेन नॉर्मल हार्ट साउंड आर S1 फर्स्ट साउंड, S2 एज अ सेकेंड साउंड हार्ट साउंड, S3 कैन बी नॉर्मल एट द टाइम। 4 काइंड्स ऑफ साउंड प्रोड्यूस होते हैं। नॉर्मल जो है S1 S2 ही हम डिस्कस करते हैं, बट S3 इज ऑल्सो कैन मेजर। S4 दैट इज द एबनॉर्मल कंडीशन में ही आपको मिलेगा। तो S3 कैन बी नॉर्मल एट द टाइम बट मे बी पैथोलॉजिक। ठीक है, एंड S4 हार्ट साउंड इज ऑलमोस्ट ऑलवेज पैथोलॉजिक, जो कि एक एबनॉर्मल सिचुएशन में ही आप ले सकते हैं उसको। हार्ट साउंड्स कैन बी डिस्क्राइब्ड बाय देयर इंटेंसिटी, पिच, लोकेशन, क्वालिटी एंड टाइमिंग इन द कार्डियक साइकिल। जैसे ही ये सारी चीज़ें हम, एक डॉक्टर जब डायग्नोस करता है हमको, तो ये देखता है कि हार्ट साउंड की किस स्टेज में वो चीज़ें नॉर्मल चल रही हैं। ओके, नाउ फर्स्ट साउंड दैट इज S1, नेम लव। जो साउंड है दैट इज, उसको हम एक मेंशन किया जा रहा है वर्ड लव। ठीक है, ये डल और प्रोलॉन्ग होता है हार्ट साउंड। ये ड्यूरेशन उसकी आप देखिए 0.1 सेकेंड टू 0.17 सेकेंड। ठीक है, हाफ ऑफ द इजेक्शन पीरियड, इजेक्शन पीरियड में जितना टाइम लगता है उसका हाफ टाइम। द फर्स्ट साउंड अकर्स एट द ऑनसेट ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। हमने अभी आपको बताया कि फर्स्ट जो साउंड है वो आपका वेंट्रिकुलर सिस्टोल से होता है, जिसमें क्या होता है कि दोनों जो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व है वो क्लोज होने लगते हैं। ठीक है, एंड रिजल्ट फ्रॉम द क्लोजिंग ऑफ मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व। ठीक है, मिट्रल वॉल्व और बाइकस्पिड भी कहते हैं उसको। इट कम्स जस्ट आफ्टर द पॉज। ठीक, जैसे ही जो है वो पॉज हुआ वो वहाँ से स्टार्ट होता है। ठीक है, एंड sound produced by the closure of mitral valve is termed M1. ठीक, and the sound produced by closure of the tricuspid valve that is T1। सिंपल है, जब M1 उसको कह रहे हैं जो मिट्रल वॉल्व से लिया गया, और T कहाँ से आ गया, वो ट्राइकस्पिड, तो M1 ट्राई। तो ये हम लोग कह सकते हैं कि M1 जो है वो स्लाइटली बिफोर होता है T1 के, और स्ट्रॉन्गर भी होता है। ठीक है, द M1 साउंड इज मच लाउडर देन द T1। हमें जैसे पता है कि लेफ्ट साइड का हार्ट M1 कहाँ है, लेफ्ट हार्ट में, तो लेफ्ट वेंट्रिकल जो है उसकी मसल्स जो है वो थिकर है, लार्जर है वेंट्रिकल, तो वहाँ प्रेशर ज़्यादा क्रिएट हो रही है। तो उस लार्ज प्रेशर की वजह से जो क्लोजिंग ऑफ वॉल्व है दैट इज़ द, ये वो स्ट्रॉन्गर है वो। ठीक, लाउडर होगा वो। Sound due to higher pressure in the left side of the heart, thus M1 radiates to all cardiac listening posts, loudest at the apex. This makes the M1 sound the main component of S1। ठीक है, बात समझ में आ रही है। हमने बताया कि जो the sound produced by the closure of mitral valve is termed M1, and sound produced closure of tricuspid valve that is T1। The M1 sound is much louder than the T1। ठीक है, M1 जो है T1 से लाउडर है, बिकॉज प्रेशर इन लेफ्ट हार्ट इज मच हायर देन द राइट हार्ट। ओके, तो आप ये कह रहे हैं साउंड ड्यू टू द हायर प्रेशर इन द लेफ्ट साइड ऑफ द हार्ट। Thus M1 radiates to all cardiac listening posts. This makes the M1 sound the main component of sound 1। the first sound का जो main component है वो M1 की वजह से है।
वैसे तो M1 और T1 जो है साइमल्टेनियसली ही क्लोज होते हैं, बट जो M1 है वो प्रोमिनेंट है, ठीक है। द M1 साउंड अकर स्लाइटली बिफोर द T1 because the mitral and tricuspid valve normally close almost simultaneously. Only a single heard sound is usually heard, ठीक है। यूं तो बहुत स्लाइट डिफरेंस है दोनों में कि M1 पहले बंद होता है और T1 जो है थोड़ा सा बाद में होगा, बट ऑलमोस्ट उसको हम ये कहते हैं कि साइमल्टेनियस है। तो ऐसी कंडीशन में एक ही साउंड प्रोड्यूस होता है, दैट इज S1 फर्स्ट साउंड, ओके। नाउ सेकेंड साउंड दैट इज S2 नोन एज डब, जो वॉइस को हम डेजिग्नेट करते हैं डब वॉइस। एंड ड्यूरेशन फॉर दिस साउंड 0.1 सेकेंड टू 0. सॉरी ये पॉइंट होना चाहिए, डॉट लिख रहा है, 0.14 सेकेंड, ठीक है। शॉर्टर देन द फर्स्ट साउंड से ये इसका ड्यूरेशन जो है वो शॉर्ट है, ओके। द सेकेंड साउंड अकर्स एट द ऑनसेट ऑफ डायस्टोल, ठीक है। वेंट्रिकुलर डायस्टोल जो होगा वो जैसे स्टार्ट होने लगता है, तो जैसे वेंट्रिकल का जो सिस्टोल था स्टार्टिंग हुआ, जब एंड होता है अट्रियल सिस्टोल, तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल स्टार्ट हुआ, टाइम कितना हुआ कंप्लीट होते होते 0.3 सेकेंड। तो 0.3 सेकेंड के बाद जो है वो डायस्टोलिक कंडीशन, मतलब 0.4 सेकेंड पे जो है डायस्टोलिक कंडीशन स्टार्ट होगी, ठीक। साउंड हार्ट साउंड के साथ ही मुझे ईसीजी को भी समझना होगा। जब हम ईसीजी पे जाएंगे तो आपको और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ जो है ऑनसेट ऑफ डायस्टोल, ठीक, डायस्टोल कंडीशन स्टार्ट होगी। तो जैसे डायस्टोल कंडीशन स्टार्ट होगी वहाँ पे आपको एक जो साउंड की प्रोड्यूसिंग होगी वो सेकेंड साउंड, ठीक। एंड सेकेंड साउंड प्रोड्यूस्ड बाय द क्लोजर ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व। मैंने बताया कि जो है पल्मोनरी वॉल्व के क्लोजिंग और एओर्टिक वॉल्व के क्लोजिंग से प्रोड्यूस होगी। याद रहे बीच में जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल स्टार्ट होगा तो हमारी वॉल्व, ये एओर्टिक वॉल्व जो है, एओर्टिक वॉल्व्स और पल्मोनरी वॉल्व ओपन होंगी और ब्लड जो है वो पंप होगा हार्ट से बाहर की तरफ, ठीक है। और जैसे ही कंट्रैक्शन का एंड होगा 0.3 सेकेंड कंप्लीट होगा, इजेक्शन जो होगा वो क्लोज होगा और वॉल्व जो होंगी एओर्टिक और वेंट्रिकुलर पल्मोनरी वॉल्व जो होगी वो क्लोज होंगी। तो एट दैट टाइम देयर इज अ साउंड दैट इज नोन एज सेकेंड साउंड, ओके। द साउंड प्रोड्यूस्ड बाय द क्लोजर ऑफ एओर्टिक वॉल्व टर्म A2 and the sound produced by the closure of pulmonary valve that is P2. in same way A2 that is aorta से आया, aortic valve से, तो aortic valve के क्लोजर को हम A2 कह दिया और पल्मोनरी वॉल्व के क्लोजर को हमने P2 कहा, ओके। यहाँ भी बात वही आएगी कि A2 साउंड जो है नॉर्मली वो लाउडर देन द P2, वो क्योंकि हमारा फिर A2 कहाँ है, A2 प्रेजेंट इन द लेफ्ट हार्ट और P2 कहाँ है, वो राइट हार्ट में है। A2 जो वॉल्व है एओर्टिक वॉल्व, वो हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल एंड एओर्टा के बीच में है, और P2 जो है वो कहाँ है, राइट वेंट्रिकल एंड पल्मोनरी ट्रंक के बीच में है, ओके। द A2 साउंड इज नॉर्मली मच लाउडर देन द P2 ड्यू टू हाई प्रेशर इन द लेफ्ट साइड। हमेशा याद रखना पड़ेगा कि लेफ्ट साइड का हार्ट जो है वो लार्जर है, उसकी कैविटी लार्जर है, मसल स्ट्रॉन्गर है, थिकर है इन कंपेरिजन टू राइट। सो आप लेफ्ट हार्ट का जो फंक्शन होगा वो स्ट्रॉन्ग होगा, वहाँ प्रेशर भी ज़्यादा है, इसलिए आपने देखा मिट्रल वॉल्व का जो है क्लोजिंग जो है वो थोड़ी पहले होगी और लाउडर होती है उसकी साउंड, और सेम वे A2 दैट इज एओर्टिक वॉल्व की क्लोजिंग भी स्लाइटली लाउडर देन द P2, okay. So A2 radiates to all cardiac listening post, that is loudest at the right upper sternal border. ये शो किया गया है कि इसको कहाँ फील किया जा सकता है, स्टर्नल बॉर्डर पे ही आप देख सकते हैं। एंड P2 is usually only heard at the left upper sternal border, ठीक है। A2 को हम राइट स्टर्नल बॉर्डर पे देख रहे हैं और P2 को लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर। सो देयरफॉर A2
sound is the main component of S2. वहाँ पे M1 is the main component of the S1 and here A2 is the main component of the S2. ध्यान रहे कि हमारा लेफ्ट हार्ट का जो फंक्शन है वो मेन इम्पॉर्टेंट है. लेफ्ट हार्ट से ही ब्लड जो है इजेक्ट होके पूरी बॉडी को सर्कुलेट होता है थ्रू द एओर्टिक आर्चेज. ठीक है, तो ये हमारी जो है इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा स्ट्रक्चर को. नॉर्मली A2 अकर जस्ट बिफोर द P2 एंड कॉम्बिनेशन ऑफ दीज साउंड मेक S2. ऐसे तो दोनों ही साथ साथ हैं, A2 एंड P2 इज द सेमीलूनर वॉल, बट slightly A2 is before the P2. Okay, now this is the instrument for the measurement of the heart sound. ये हार्ट साउंड को लिसनिंग के लिए, ऑस्कलेटेशन के लिए, ठीक है, ये हमारा इंस्ट्रूमेंट जो है स्टेथोस्कोप. सबने देखा होगा इसको. द स्टेथोस्कोप इज एन एकॉस्टिक मेडिकल डिवाइस फॉर auscultation or listening of internal sounds of the animal or human body. A stethoscope can be used to listen to the sounds made by the heart, lungs, or intestines as well as blood flow in arteries and veins. Okay, ये आप देख सकते हो. आपको जो है कहीं भी आप किसी डॉक्टर के पास ये देखते हैं, देयर इज़ द स्टेथोस्कोप. ये आपका एक स्ट्रक्चर जो दिख रहा है, ये चेस्ट के पास यूज़ लगाते हैं डॉक्टर्स. ये आपकी ये क्या है, एक ट्यूब है. ठीक है, ट्रांसमिट साउंड्स फ्रॉम चेस्ट पीस टू ईयर पीस. जो ये ट्रांसमिट करने के लिए ये ट्यूब है, जो ईयर पीस ये आपका है जो डॉक्टर अपने ईयर्स में लगाते हैं, शुड ऑलवेज फेस फॉरवर्ड. इसका जो फेस है वो फॉरवर्ड जो है होना चाहिए इस नॉब का. ठीक है, तो ये हमारा जो है स्ट्रक्चर, और इसका ये पार्ट देखिए, दिस इज द, ये चेस्ट पीस में जो है लगता है. ये हमारा एक बेल जो कि यूज़ फॉर लो फ्रीक्वेंसी, ये यूज़ होता है लो फ्रीक्वेंसी के लिए. और ये डायाफ्राम जो आपका होता है, यहाँ पे ये एक्चुअली नॉब है जिसको लेफ़्ट एंड राइट हाथ से क्लोज़ और ओपन किया जा सकता है. और यही जब क्लोज़ रहता है तो वो साउंड नहीं सुनाई पड़ेगा, और यूज़ करने से पहले इसको ओपन कर देते हैं. इसको इस तरह से मूव करता है, यहाँ पे लेफ़्ट राइट इसको मूव कराते हैं. ठीक, चेस्ट पीस को यहाँ से अगर उसको खट से अब एक वॉइस आएगी तो वो ओपन कर दिया, और फिर उसी तरह से उसको क्लोज भी कर देते हैं. और ये डायफ्राम जब आपको उसको फिंगर से एक वॉइस के जैसे माइक को टच करते हैं उस तरह से टच करके देखते हैं, लगा के वॉइस की वो ओपन हो गया, ऑन हो गया. ओके, तो इस तरह से ये डायफ्राम है और ये चेस्ट पीस. तो चेस्ट पीस के लिए आपको ये हमने बताया कि दिस इज़ द पार्ट ऑफ स्टेथोस्कोप. आप लैब में भी इसको देखें सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं ड्यूरिंग द ब्लड प्रेशर मेजरमेंट. ओके, तो इस तरह से आपको हमने हार्ट साउंड बताया. अब एक नेक्स्ट कंडीशन है मरमर, हार्ट मरमर्स. हार्ट मरमर्स इज ब्लोइंग, वुशिंग और रैस्पिंग साउंड. जैसे बहुत तेज़ी से जो है साउंड जो है एक एबनॉर्मल सिचुएशन जो होगी हार्ट की, उसमें जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो होती है हार्ट मरमर. ओके, सो ए हार्ट मरमर इज ब्लोइंग, वुशिंग और रैस्पिंग साउंड हार्ट ड्यूरिंग द हार्ट बीट. ठीक है, द साउंड इज कॉज्ड बाय टर्बुलेंट रफ ब्लड फ्लो थ्रू द हार्ट वॉल्स और नियर द हार्ट. ये अगर हार्ट में ब्लड स्मूथली फ्लो कर रही है तो जनरल साउंड हमारे साउंड S1 S2 ही आपको मिलेंगे. बट जब कभी एक ऐसी जो है रफ साउंड्स आपको मिले, आई मीन कि डॉक्टर्स जब मेज़र करें तो वो हम मरमरिंग कंडीशन जो होगी, मरमर्स क्या है, तो ऐसी सिचुएशन में आप देखिए कैन बी हैपन फॉर मेनी रीजन्स सच एज व्हेन वॉल्व डज नॉट क्लोज tightly and blood leaks backward, regurgitation. ठीक है, ऐसी कंडीशन में कि वॉल प्रॉपर वे से बंद नहीं हो रही है और
ऐसी कंडीशन में ब्लड जो है वो रिगर्जिटेट कर रहा है, वापस हो रहा है। एंड नेक्स्ट सिचुएशन क्या होगी, व्हेन ब्लड फ्लोज थ्रू ए नैरो और स्टिफ हार्ट वॉल्व्स, या स्टोनोसिस भी कहते हैं हार्ट वॉल्व्स की, ये स्टोनोसिस, ठीक है। तो ये जो है सिचुएशन जिसमें कि हार्ट मर्मर्स फंक्शनिंग जो होगी, जो साउंड हमें मिलेगी वो नॉर्मल नहीं होगी। आप एक बार फिर से देखते हैं हम इस सिचुएशन को। देखिए, ये हमने अभी आपको बताया, ये एओर्टिक वाल्व जो कि एओर्टा, ये एओर्टा है, एओर्टा और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में है, और ये पल्मोनरी वाल्व हमारी ये पल्मोनरी ट्रंक और राइट वेंट्रिकल के बीच में है। आप इमेजिन करिए कि ये बीच के जो जितने भी वॉल्व्स हैं, एनी वॉल्व्स, ठीक, इनके वॉल्व्स के बीच में ये अगर प्रॉपरली बंद नहीं हो रहे हैं, प्रॉपरली क्लोज नहीं होंगे, सपोज़ कि अगर कोई वॉल्व है, ये वॉल्व है, मिट्रल वॉल्व की बात करें, और ये जो है ये दोनों टच नहीं कर रहा है, अगर टच नहीं किया तो ये थोड़ा सा लीकेज रह जाएगा। और जैसे ही जब हम इसकी बात करते हैं कि ये क्लोज होता है और जब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होता है तो ब्लड पंप होता है एओर्टा में। अगर ये ओपन रह गया, कहीं भी लीकिंग कंडीशन हो गई, तो ब्लड जो है वो स्लाइटली जो है उसमें बैक हो के ऑरिकल्स में जाने के चांसेस होते हैं, दैट इज रिगर्जिटेशन, बैक होने के चांसेस होंगे ब्लड का, ठीक। या फिर अगर यहाँ प्रॉब्लम हो रही है किसी सेमिलूनर वॉल्स में, तो ब्लड जो एओर्टा या पल्मोनरी ट्रंक में जाके यहाँ पे इसको क्लोज होना है, तो वो क्लोजिंग प्रॉपर ना हो के अगर कहीं से स्लाइट जो है ओपनिंग रह गई, तो ऐसी कंडीशन में सिचुएशन क्या होगी, लीकिंग होगी, लीकेज होगा और ब्लड रिगर्जिटेट करेगा, बैक वापस आने का होगा, दैट इज़ द प्रॉब्लम। ये प्रॉपर फोर्स ना क्रिएट करके पूरी बॉडी पार्ट्स को न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे में एक प्रॉपर ब्लड प्रेशर और हार्ट की फंक्शनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है कि पूरी बॉडी को नरिशमेंट मिलना है, जिससे कि वो प्रॉपर वे से पंप होना है। तो अगर कहीं ये इस तरह के वॉल्स में आप, हमने सुना है कि वॉल्व जो है वो स्टिफ हो जाते हैं, अगर स्टिफनिंग हो गई वॉल्व मसल में तो भी वो प्रॉपर उसका मूवमेंट नहीं होगा और उसके जो कार्डी टेंडनी या इसकी मसल्स हैं उसको पूरी तरह से क्लोज नहीं कर पाएंगे। तो ऐसी कंडीशन में आप देखते हैं कि रिप्लेस किए जाते हैं आर्टिफिशियल वॉल्व, और आर्टिफिशियल वॉल्व की एक सर्टेन लाइफ होती है, तो उतने समय तक वर्क करता है और फिर से उसको नॉर्मल फंक्शनिंग करनी पड़ती है। तो ये वॉल्व का जो कंडीशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज़ द मर्मर, ओके। एक चीज़ हम और आपको बताएंगे, एक आसान सा हार्ट बनाना भी आप सीख लीजिए कि जब हार्ट बनाना है तो हमें कैसे बनाना होगा। एक बहुत आसान सा तरीका हम बताते हैं। ये आपने ऑरिकल बना लिया, ये आपको मैंने वेंट्रिकल बना दिया, ये एओर्टा, तो ये इसकी वॉल्व हो गई, और इसमें ये वॉल्व हो गई, एओर्टिक वॉल्व हो गई, ये और ये हो गई, ओके। ये ऑरिकल हो गया, ये वेंट्रिकल हो गया, ये वेंट्रिकल हो गया, ये 2 वेंट्रिकल हो गया, ये ऑरिकल हो गया, आई मीन लेफ्ट ऑरिकल, और ये एओर्टा हो गया, ठीक है। ये 3rd नंबर एओर्टा हो गया। अब हम इसको और आसान वे से बनाएं कि दूसरा क्या हो गया, ये हो गया। तो ये हो गया आपका राइट ऑरिकल, राइट वेंट्रिकल, और ये हो गया। अब ये हार्ट बन गया आपका बहुत आसानी से। तो यहाँ भी वॉल्व हो गया, ये पल्मोनरी वॉल्व, ठीक। तो इस तरह से हमने आपको, ये आप देखते हैं इसका जो हार्ट मसल है वो ये हार्डर थिकर है। तो ये आपका हार्ट मैंने बना दिया आपको आसान तरीके से। आप ये हो गया, इसकी थिकर वॉल है, और ये चूँकि कंपैरेटिवली थिनर है, ठीक। तो ये मैंने आसान वे से आपको बताया हार्ट बनाना, ठीक है। याद रहे ये बहुत आसानी से आप बना सकते हैं। और ये लेफ़्ट राइट हार्ट और ये लेफ़्ट हार्ट, तो
चूँकि रेड कलर हमने बनाया लेफ्ट हार्ट जो कि इसमें ऑक्सीनेटेड ब्लड होगा, और राइट हार्ट जिसमें कि डीऑक्सीनेटेड ब्लड है। तो ये पल्मोनरी ट्रंक जहाँ जा रहा है ये हमारा ये ब्लड जो है इसमें जाएगा लंग्स में, और ये ब्लड हमारा रेड कलर जो जा रहा है ब्लड सप्लाई पूरे बॉडी पार्ट्स को। ठीक है, तो ये हार्ट बहुत सिंपल वे से, आपने बहुत कॉम्प्लिकेटेड डायग्राम नहीं बनाना है आपको, इस तरह से हमने आसान सा तरीका जो है हमने बताया आपको हार्ट को बनाना। तो ये हो गया, ये हमारा जो वॉल्व है दिस वन एंड दिस वन, दैट इज़ द ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर वॉल्व, जिसको हमने ये कहा T1, ये क्या है M1। ओके, और ये जो हमारा वॉल्व है ये जो वॉल्व है जिसको हमने कहा A2, ठीक है, और ये कहा P2। ठीक है, ये A2 है, A2 मतलब एओर्टिक वॉल्व, ये एओर्टिक एओर्टा में है। ये हमेशा याद रखिए, डायरेक्शन जो है एओर्टिक वॉल्व जैसे हम इसी से बताते, इसका हमेशा डाउनवर्ड होगा क्योंकि ब्लड को यहाँ से इसमें आना है। ठीक, तो ये हमारा एओर्टिक वॉल्व होगा जिसका डायरेक्शन डाउनवर्ड होगा। बट हमारे जो है सेमीलूनर वॉल्व का जो डायरेक्शन है वो इस तरह से होगा, ऊपर की तरफ होगा, क्योंकि ब्लड का फ्लो जो है इस तरफ से है। ठीक है, ब्लड ऊपर, यहाँ जो है हमें यहाँ जो ब्लड आ रहा है वो इस तरह से आ रहा है, यहाँ इस तरह से आ रहा है। तो ये डायरेक्शन जो है इसका हमने इधर से देखा, नीचे किया, और चूँकि यहाँ ब्लड जो है वो इधर जाएगा और इसमें ब्लड जो है इधर जाएगा, तो ये इसका डायरेक्शन अपवर्ड है, नीचे की तरफ, जहाँ ब्लड नीचे ऊपर से नीचे ब्लड होगा, और जब डायरेक्शन हमने चेंज किया ऊपर की तरफ किया तो वो हमें जो होगा वो आपका ब्लड जो है वो इधर से इस डायरेक्शन जाएगा। ओके, तो हमेशा ध्यान रखना है डायरेक्शन ऑफ वॉल्व कि हम क्या शो कर रहे हैं। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप हार्ट वॉल्व को डायरेक्शन हमेशा AV वॉल्व किधर है, नीचे की तरफ है डायरेक्शन, और सेमीलूनर वॉल्व का डायरेक्शन ऊपर की तरफ से है। ठीक है, ये ध्यान रखने की बात है। ओके, थैंक यू।